नमस्कार। आज का हमारा टॉपिक है हिचकी क्यों आती है। अक्सर जब हिचकी आती है तो सबसे पहले यही कहा जाता है कि अपना कोई प्रिय आपको याद कर रहा है और लोग अलग अलग तरह की बातें व नुस्खे बताने लगते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग ये जानते ही नहीं कि हिचकी आती क्यों है। आइए जानते हैं ऐसा क्यों। ऐसा क्यों चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। सबसे पहले हम जानेंगे कि हिचकी क्या है। डायाफ्राम नामक मांसपेशी हृदय और फेफड़े को पेट से अलग करती है। ब्रीथिंग यानी श्वसन में भी इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। जब हम इसमें संकुचन अर्थात कॉन्ट्रैक्शन होता है तब हमारे फेफड़ों में हवा के लिए जगह बनती है। जब डायाफ्राम मांसपेशियों का संकुचन अचानक बार बार होने लगता है तो हमें हिचकी आने लगती है। हिचकी के समय जो आवाज आती है वह ग्लोटिस वोकल कॉर्ड्स के बीच की ओपनिंग, जिसे कंठ द्वार कहा जाता है, के जल्दी जल्दी बंद होने के चलते आती है। हिचकी क्यों आती है? इसके कुछ सामान्य कारण आम हैं। पहला, जरूरत से ज्यादा खाना खा लेना, बहुत ज्यादा तीखा या मसालेदार खाना, जल्दबाजी में खाना। दूसरा, अल्कोहल लेना या स्मोकिंग करना। तीसरा, तनाव, घबराहट, अति उत्साह के कारण भी कभी कभी हिचकी ज्यादा आती है। हवा के तापमान में अचानक हुए बदलाव से भी हिचकी चलने लगती है। ज्यादातर हिचकी बहुत ही सौम्य होती है, जो कुछ मिनट या घंटे के लिए ही रहती है, लेकिन कई बार हिचकी किसी गंभीर बीमारी का भी संकेत देती है, खासकर तब जब हिचकी बंद होने का नाम ही न ले और यह कई दिनों, महीनों या सालों तक रहे। यह अस्थमा, निमोनिया जैसे सांसों से संबंधित बीमारियों का संकेत हो सकती है। कई बार हृदय संबंधी गड़बड़ी भी हिचकी का कारण बनती है। पेट की सूजन, गैस होना, हाइरस हर्निया से भी हिचकी की समस्या शुरू हो जाती है। ऐसी स्थिति में जब हिचकी 48 घंटे से ज़्यादा चले तो आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। हिचकी से राहत के लिए हम कुछ घरेलू नुस्खे अपना सकते हैं। वैसे तो हिचकी कुछ देर बाद अपने आप ही ठीक हो जाती है, पर यदि ज़्यादा समय तक रहे तो यह नुस्खे काम आते हैं। चीनी यानी शक्कर 1 चम्मच खा लें, हिचकी बंद हो जाएगी। हिचकी यदि ज़्यादा तेज चल रही है तो शक्कर को पानी में मिलाकर लें। दालचीनी का टुकड़ा मुंह में रखकर उसे कुछ देर तक चूसें। गहरी सांस लें, जितनी देर हो सके सांस रोकें। यह प्रक्रिया दोहराएं, हिचकी रुक जाएगी। पेपर बैग में मुंह डालकर सांस लें, सांस छोड़ें, इससे श्वसन क्रिया नॉर्मल हो जाएगी। मुंह में चॉकलेट खाकर धीरे धीरे चूसें। ध्यान भटकाने के लिए उल्टी गिनती गिने। चुटकी भर नमक मिलाकर पानी पिएं, इससे भी हिचकी बंद हो जाएगी। पूरी वीडियो में आखिरी तक बने रहने के लिए धन्यवाद।